Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome to the Sara Squad Studio 2.0 studio room tour. We waited for this a long time. Okay, we knew jab humne pehla wala ghar hi liya tha ke wo ek timeline ke saath aa raha hai. We had to empty it in 1 year. We could luckily extend it for 1.5, and we had a very different studio room that time. Okay, whoever's been there since that studio room tour, y'all have been there for a really long time, and y'all have seen me grow quite a lot. This time for the studio room, we've completely changed up the vibe. I have grown a lot in the past 1.5 years, for which I'm very, very grateful. Not just to my stars, to my gods, but also to you guys, because you all endlessly support me. Everything that you see in this room, in this home, in the future, is all because of your support for me. So first, I want to just say a big thank you from that home to this, and for the future, for everything that you all support me endlessly in. My Sara Squad is the reason that we have this office space today. Without any further delay, let me take you on a tour of this beautiful studio room. As soon as you enter in the room, this is what you see, the statement green wall. It's to the left, but it really attracts the eye because the color is very, very different. It's also very different to my personality. I've gone for a cooler tone. When I was selecting this color, you all know I was the most indecisive with this one because I was going in the green palette, and green is not really my color, but I wanted this to become a part of my home some way. And first we chose for a sage green. Wo nahi jama humko aur meri skin pe meri personality saath bilkul nahi ja raha tha. But then we went for this emerald green color, and I absolutely love it. Like the minute we painted this wall, now I was like, okay, this is my studio room. Ab main bol sakti hu, kyunki us ghuste ke saath aisa lagna chahiye ki you know ye aapka color hai, ye aapke saath vibe kar raha hai, and now this is totally my color. We went with a color which not a lot of people choose, and it's very, very unique, very out of the box, but literally looks like a crystal, you know, very rich looking color, very luxurious. Just the color in itself has shifted the way the vibe of this room is, and bahut hi premium looking feel deta hai sirf paint kar. So that was the first check for me when we got this right. And ek bar color finalized ho gaya, we had to get white, brass, gold accents all over. The first thing I have over here are my set of office drawers. This is from IKEA, and these are steel drawers. Isme sara kuch matlab office paperwork hai. I have mostly made this room more like an office slash studio because now my job has shifted. Okay, first I used to only make videos. Now I also have a company to run, and I have a bigger team, mashallah. So they have to come in. And if you'll see, there are two chairs over here because Sakshi and I will be sharing this space. We work a lot and our working hours are longer. So jo bada room hai, usko maine office slash studio room banaya. So ye office drawers hai aur isme sara kuch office ke document, paperwork, chote chote wires, USB cords, ye sab bhar ke isme hai. Bahut acha storage unit hai. Pehle main isko apne bedroom mein rakhti thi, but now I've kept it here. And I've kept this beautiful shell plate that I've got from Olive Home Accents. They were very kind to send this. And we've kept some tasbees over here. This is all dadi ka pada hua fuku. जो हमेशा मेरे ड्रॉर्स में रहता है, अभी मैंने ऊपर ही रखा है उसको. एंड दिस ब्यूटीफुल वेज, लाइक रियली रियली फाउंड दिस सो क्वर्की, सो क्यूट. दिस इज अ नाइस फीमेल बॉडी वेज. यू कैन पुट समथिंग इनसाइड, बट इन इटसेल्फ ओनली दिस वेज इज सच एन अट्रैक्शन. दिस इज आल्सो फ्रॉम ऑलिव होम एक्सेंट्स. एंड नाउ मूविंग ऑन ऑफ कोर्स टू द मेन सेंटर टेबल, द डेस्क. इस बार हमने ऑफिस डेस्क एकदम कोने में दीवार को चिपका दिया है, तो बहुत रूम में जगह हो गई. ओके, पहले हमारा टेबल एकदम सेंटर ऑफ द रूम में होता था, और जो पीछे की दीवार थी to use as a vanity and backdrop वगैरह. But this time we did the smart thing. We put the table and chitkaed it to the wall. Bought a very sturdy table from IKEA. This costed me a bomb. Okay, this table in itself is 14,000. But this time I made an investment and went for a sturdier table because मुझे upgrade करना है अपना editing setup to a bigger monitor or maybe an iMac. And उसके लिए मुझे जगह चाहिए and कुछ stable चाहिए. मेरा जो पहले वाला table था वो बहुत flimsy था, बहुत हिलता था, और उसपे iMac कभी भी stable नहीं रह पाता था. तो इसीलिए I was never अपग्रेडिंग टूअर्ड यू नो बिगर यूनिट और डेस्कटॉप और मॉनिटर. में बहुत घंटे एडिट करती हूँ, ईमेल चेक करती हूँ, एंड छोटे स्क्रीन पे आंखें दुखने लगती है. दैट्स व्हाई आई वांटेड अ स्टडियर टेबल, बिगर टेबल. ये एडजस्टेबल भी है मेरी हाइट के हिसाब से. आई एम वेरी टॉल, सो द प्रीवियस टेबल वॉज शॉर्टर. दिस इज नाउ एडजस्टेबल टू माई हाइट. सो इट्स कम अप ओवर हियर एंड इट्स व्हाइट अगेन इन कलर. वी हैव टू मेंटेन ऑल दीज व्हाइट्स अ लॉट, बिकॉज हर एक चीज एकदम व्हाइट व्हाइट रखी है. हमारी कुर्सियां भी व्हाइट है. इस पे आई हैव माई यूजुअल सामान. वी हैव गॉट माई एसडी कार्ड होल्डर, बहुत सारा
सारा स्टोरेज लगता है. बाप रे, गॉट माय यूट्यूब वर्क्स का नोटबुक, टिश्यू बॉक्स होल्डर, वेरी एस्थेटिक. अगेन ये अमेजोन से लिया है, टिश्यूज लगते रहते हैं. गॉट माय व्लॉगिंग कैमरा, जब भी चाहिए आई कैन पिक इट अप एंड स्टार्ट व्लॉगिंग. यू नो आई कीप व्लॉगिंग ऑल थ्रू आउट द डे. यू लव वॉचिंग माई हसल विद सार एपिसोड्स एंड दैट्स व्हाट वी आर फिल्मिंग हियर ऑल द टाइम. एंड ऑन द अदर साइड ओवर हियर ऑन माई टेबल आई गॉट सम क्यूट पीसेस. अगेन दिस ट्रे, दिस वेरी नाइस ब्लैक ट्रे इज फ्रॉम ऑलिव होम एक्सेंट्स. इधर मैंने बड़ी ट्रे रखी है बिकॉज दिस रूम ऑल्सो होल्ड्स माई मेकअप, माई एक्सेसरीज, ऑल ऑफ दैट. एंड इस पर मैंने वॉच रखी है, हैंड क्रीम रखी है बिकॉज अब बहुत ठंडी हो रही है. गॉट लिप बाम, क्लिप्स, वॉलेट. And I've got this very cute, very chic looking table lamp, which is so cute. By the way, I loved this piece the most from IKEA. And this gives very good lighting मेरे face पे. Okay, जब मैं lives करती हूँ या Instagram पे story डालना होता है या कुछ भी करना होता है, या you know, जब मैं बैठी हूँ और मुझे light चाहिए मेरे face पे directly, तो ये बहुत अच्छा light का source है. And बहुत pretty and chic लग रहा है. And like I said, brass, white elements on the green wall. Love it. Love the aesthetics happening in my... This is like Pinterest max for me. I've also got a mirror over here that I got from Amazon. Lagte rehta hai, you know, I have to check some things, how I'm looking and all for stories. Again, as frivolous as it sounds, it's important for me to keep up and maintain myself. This is a very cute photo of me, Fudge and Impulse Coffees, everything that matters in my life, taken by Amit. And this is from our first launch photo shoot that we had done. So this is a very, very... one of my favorite photos. It's also my display photo on YouTube and I plan to keep it like that for a really long time. इसमें silver play button है and I've got it on an easel over here. ये हमने launch की जो party की थी ना, तभी event fling ने मुझे बना के दिया था. And इसके ऊपर this shelf detail that we've done, again something we picked up from Pinterest. एक office का Pinterest inspiration पे मैंने ये देख लिया था and I was like, this is perfect. You know, ये ज़्यादा दीवार से बाहर भी नहीं आता है, तो आपको सर पे लगेगी नहीं. But at the same time, it holds so much, so you can decorate it just how you want. I've got my silver play button over here. Emerald green wall pe gold bhi bahut acha lagega, wo soch ke liya tha. Or then we've got this small vase from IKEA. Got these pretty flowers. Ye bahut mehenge ho gaye by the way abhi flowers. And 100 rupees ka itna sa bunch mujhe mila hai phool wale se. These are real and they will die in some time, but they look really pretty. And we wanted white against the green wall. I've got this very cute board that I got made that says Hustle with Sar, which is the series that is literally the reason why I'm here. It's, and I've also described it, it's a series of videos that empowers people for working with a passion towards your goals consistently and striving for the life that you deserve. Okay, everybody deserves the life that you're dreaming of, and if we consistently work towards it, we can get there. That's what my videos should always hold is my motive, and it's my motivation as well as you guys' motivation. I've got my amethyst crystal over here, and over here I have my stethoscope just in memory of my degree. I've kept it over here. Ye bilkul use nahi hota hai, but it's there. Okay, मैंने पढ़ाई की थी इसलिए मैंने रखा है उसको इधर. This ledge, by the way, is the picture ledge from IKEA. 700 रुपए का ledge है, but बहुत टिकाऊ है, बहुत अच्छा दिखता है. अभी के लिए इधर छोटे छोटे प्लांटर्स रखे हैं. गॉट दिस क्लाइंबर थिंगी फ्रॉम IKEA, द गोल्ड वेज, एंड द ब्लैक फ्रेम इज ऑल्सो फ्रॉम IKEA. आई हैव गॉट दिस लिटिल प्लांट ऑल्सो फ्रॉम IKEA. जब तक बोलू नहीं ना, हर एक चीज IKEA से. एंड आई हैव गॉट दिस ब्लैक फ्रेम दैट सेज योर पोटेंशियल टू सक्सीड इज इनफाइनाइट, विच आई ट्रूली ट्रूली बिलीव इन. एंड दिस वेरी क्यूट पेन स्टैंड दैट सेज डॉक्टर सारा एट द बैक, जो मुझे PR में एक कंपनी ने भेजा था. आई फॉरगॉट द नेम. इफ यू आर वॉचिंग माई वीडियो, प्लीज कॉमेंट सो आई कैन पुट इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. बाकी चीजों की भी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो अगर आपको कुछ भी लेना हो आपको रेफरेंसेस मिल जाएंगे. माई फेवरेट बिट गाइज, एवरीबडीज फेवरेट बिट, ये रात को तुमको इसकी पूरी ग्लोरी देखने मिलेगी, इज दिस ब्यूटिफुल लैम्प फ्रॉम IKEA. इट हैज अ ब्रास बेस एंड द स्मोक ब्लैक ग्लास हैज रिजेस ऑन इट. ओके, तो वो जो लाइन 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 बनी है ना, उसमें से जिस तरीके से लाइट निकल के आती है ये दीवार पे, $1,000 की दीवार लगती है. इतना सुंदर दिखता है ना रात के टाइम पे ये रूम. रात के टाइम पे दिस हाउस इज अ कम्प्लीटली डिफरेंट मूड, जस्ट शिफ्ट्स, द एनर्जी शिफ्ट्स, वेरी प्रीमियम. ओके, आई लव इट. आई लव हाउ माय हाउस लुक्स इन द नाइट टाइम ऑल्सो. दैट वॉज इंपॉर्टेंट टू मी, बिकॉज इन द लास्ट हाउस आई डिडंट पे अटेंशन टू दीज डिटेल्स. और अभी मुझे एक्सपीरियंस है, तो मुझे पता है कि मुझे चीजें कैसे करनी है. लास्ट घर में मैंने सिर्फ दिन में और एकदम बेसिक काम किया था, बजट पे भी काम किया था. ऑफकोर्स कभी नहीं था इतना रिसोर्स मेरे पास करने के लिए, बट अभी एक्सपीरियंस एंड रिसोर्स के साथ
साथ मैंने एकदम दिमाग लगा के काम किया कि दिन और रात में घर अच्छा दिखना चाहिए. एंड इधर दो ही सर्फेस LEDs है. सो आई हैव गॉट दिस लैम्प फॉर द डिम लाइटिंग, आई हैव गॉट दिस डेस्क लैम्प फॉर व्हेन आई वांट फोकस ऑन माय कीबोर्ड, ऑन माय मॉनिटर, ऑन माय फेस. ऑल ऑफ दैट हैज बीन वेल थॉट बाय मी. बट दिस ब्यूटिफुल लैक, दिस पीस ऑफ फर्नीचर इज समथिंग आई हैड परचेज लास्ट टाइम ऑल्सो, बट लगाने के लिए कहीं जगह ही नहीं बची थी लास्ट घर में, तो वापस कर दिया था. बट इस बार मैंने खरीदा है प्रॉपर इंटेंशन से, और इस पे आई प्लान टू बिल्ड माई स्नीकर कलेक्शन. करंटली डज नॉट हैव अ लॉट ऑफ पीसेस, आई जस्ट हैव 2-3 एयर फोर्सेस, मोस्टली व्हाइट्स. एंड व्हाइट जूते नहीं रखने इधर बिकॉज बहुत धूल आती है इधर, कहीं तो नजदीक कंस्ट्रक्शन चल रहा है एंड बहुत धूल मिट्टी आती है घर में. वो एक ही डिसएडवांटेज मुझे अभी तक लगा है कि बहुत धूल मिट्टी आती है. इतना व्हाइट फर्नीचर ऑलरेडी काफी है क्लीनिंग करने के लिए. व्हाइट शूज आई वोंट बी कीपिंग. योर दिस फैमिली फ्रेम, माय आर्टिस्ट हैड मेड दिस ऑल्डो पर्पल बैग व्हिच आई लव सो मच. अभी तक मैंने इसको एक ही बार पहना है, आई लव इट, इट्स सो ब्यूटिफुल. एंड बैग्स भी मतलब मैं सोचूंगी तो धूप में रखने से कलर फेड ऑफ हो जाएगा. गॉट माई गुची के डब्बे, ये रख सकते हैं डब्बे, खाली डब्बे हैं. तो मेरे ये ही लग्जरी इन्वेस्टमेंट जो किए, वेरी प्रिटी पेयर ऑफ ऑरेंज हील्स दैट आई गॉट फॉर माई travel that I'm going very soon. Got Burberry and Dior ke dabbe and this green Zara bag. To aise hi maine random sa decorate kiya, but isko aap koi bhi cheez ke liye use kar sakte ho. It's more like a showpiece thingy, showcase karne aapki cheeze. मैंने अभी जो मेरे पास एग्जिस्टिंग है उसमें शोकेस किया है. नीचे ओवर हियर आई हैव पुट दीस टू प्लांटर्स जो मैंने अमेज़न से लिए हैं, एंड इन दिस आई हैव गॉट द रेड एंड ग्रीन प्लांट्स. दीस प्लांट्स आर एक्चुअली क्रिसमस प्लांट्स एंड आई एम गेटिंग माय होम क्रिसमस रेडी ऑलरेडी, बिकॉज नवंबर आ गया, अभी बस क्रिसमस आ जाएगा. ऑफ कोर्स ऑफिस स्पेस कंप्लीट करने के लिए आई नीड माय ऑफिस चेयर्स, और पहले मेरे पास जो पिंक कुर्सी थी वो बहुत पुरानी थी, उसमें मैंने फैब्रिक चेंज करवाया था, बहुत साल उसको घिसा है. नाउ आई हैव पुट इन माय मॉम एंड डैड्स रूम एंड आई हैव गॉट दिस चेयर, इट्स अ ब्रांड न्यू व्हाइट चेयर. आई नो रिस्की मैक्स है गाइज, तैयार हो जाना कि ये गंदी होने ही वाली है, बट थोड़ा सा अवॉइड करने के लिए मैंने रेक्सीन का मटेरियल यूज किया. वेलवेट एक्चुअली लुक्स मोर लग्जूरियस, बट वेलवेट यूज किया तो उसपे अगर कुछ भी गिरा, कुछ भी स्टेन हुआ तो वो गया, मतलब देन यू कांट क्लीन इट. बट दिस इज रेक्सीन लेदर, फेक लेदर ऑफकोर्स, एंड विद दिस यू कैन एटलीस्ट क्लीन, अगर जो भी सर्फेस पे धूल मिट्टी आई वो क्लीन हो जाएगी और चली जाएगी. बट सुपर सुपर कंफर्टेबल चेयर, इसका कॉन्टैक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी. ये लोकल शॉप से मैंने लिया है एंड बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल है. इनको मैंने बोला था कि आप मेरा फैब्रिक बदल के दो, क्योंकि उनके पास रेडी में ब्लैक थे, बट मैंने व्हाइट करवा दिया है बिकॉज मेरे रूम के साथ जा रही थी. और सिर्फ मेरे लिए नहीं, आई हैव गॉट अ चेयर फॉर साक्षी एज वेल बिकॉज शी वर्क्स a lot, mashallah, and she's always with me. We've got a chair for her also, very very comfortable, and she wanted hand rest, so we've got a hand rest wala chair. I find her chair more comfortable than my chair also. This is also from the same store. Idhar niche we've kept a white rug which also will get dirty, to ye video ke baad main usko fold karke rakh dungi. Aur ek bed table hai acrylic wala, wo actually main footrest ke jaisa use karti hu idhar, agar pair rakhne ke liye rest chahiye to wo isliye maine niche rakha hai, because it acts better as a footrest than it does as a bed table. Wo fold nahi hota, तो एकदम बकवास है, वो मत खरीदना, वो मैंने एक वीडियो के लिए लिया था. And I have a dustbin over here. That was all for the office and काम की चीजें जो हमारी है. अभी रूम में घुसते के साथ सबसे पहले आंखों के सामने जो दिखता है उसकी बात करते हैं, बिकॉज इसमें भी बहुत पैसा लगाया है, बहुत सोच समझ के ये कर्टन्स मैंने चूज किए थे मेरे रूम के लिए, बिकॉज कर्टन्स एक्चुअली मेक और ब्रेक द वे योर हाउस लुक्स. एंड आई रियलाइज दैट लास्ट घर में मैंने बहुत सस्ते वाले कर्टन्स लगाए थे, बाथरूम टाइप के मटेरियल के कर्टन्स जो 400-800 रुपए में मिलते हैं, और वो ग्रैंडियोस नहीं आ रहा था मेरे रूम में. आई वाज थिंकिंग व्हाट इज मिसिंग, व्हाट इज मिसिंग. आई शुड नेवर थिंक कि कर्टन्स एक्चुअली मेक और ब्रेक द वे योर अपोल्स्ट्री लिनन लुक्स. तो यू शुड एक्चुअली इन्वेस्ट इन योर कर्टन्स इफ यू वांट योर हाउस टू लुक मोर प्रीमियम. पर्दे बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज कपड़ा इस तरीके से गिरता है ना, बहुत लग्जूरियस लगता है. जब से कर्टन्स आ गए मेरे पूरे रूम का वाइब ही चेंज हो गया है. 5 मीटर कपड़ा लिया है ये पूरी दीवार के लिए, एंड 2 जोड़ी कर्टन्स बनाए हैं. दिस इज बॉट फ्रॉम अ शॉप इन गोरेगांव. आई विल लीव द कॉन्टैक्ट डिटेल और एड्रेस फॉर दैट इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. अगर आपको भी बनाने, सबसे सस्ता फैब्रिक मैंने लिया, बिकॉज कर्टन्स बहुत महंगे हो सकते हैं. जो हमको अच्छे लग रहे थे वो तो 18,000-20,000 के भी कर्टन्स बनते हैं, लेकिन इतना महंगा नहीं करना है. तो एकदम सस्ते में करा के ये पूरी जोड़ी मैंने 4,000 में बनवाई है, दोनों सेट के कर्टन्स. एंड इट इज एक्सपेंसिव, स्टिल इट्स वर्थ इट. देन इट चेंजेस द वे इट लुक्स, इट क्रिएट्स अ बैकड्रॉप ऑल्सो फॉर मी. सनलाइट बहुत ज्यादा आती है ये घर में, तो ये ब्लॉक भी करता है कुछ अमाउंट ऑफ सनलाइट, एंड जस्ट द अमाउंट ऑफ शियर दैट यू नीड एंड फॉल्स रियली वेल. एंड ऑफकोर्स वी गॉट सो मच गोल्डन आर.
फुल डे माशाल्लाह हमारे घर में लाइट ही आती रहती है, इतनी ज्यादा लाइट आती है हमारे घर में कि साक्षी ने बोला तुम घर में भी सनग्लासेस पहन के बैठो. नाउ आई हैव ऑल द मोर रीजन टू बाय माय एक्सपेंसिव सनग्लासेस एंड वी हैव गॉट अ बिग विंडो बाहर जिसके बालकनी एरिया है, बट करंटली आई हैव नॉट ट्रांसफॉर्म द बालकनी, आई डिड नॉट गेट इनफ टाइम, सो वो हम बाद में मे बी बालकनी ट्रांसफॉर्मेशन अलग से करेंगे. अगर आपको इंटरेस्ट है देखने में तो लीव इट इन द कॉमेंट्स, तो हम वो भी एक चैलेंज बना देंगे. आपको याद है वी यूज्ड टू हैव दिस फैशन रैक जिसमें मैं कपड़े लगा के रूम में रखती थी, इतने टाइम तक वो फैशन रैक था मेरे रूम में और सब कपड़े ऐसे लगे हुए थे तो वो बहुत शैबी लगता था और काफी लोग बेजार गए थे वो बैकड्रॉप में देख देख के, एंड ऑल वर लाइक प्लीज उधर के कपड़े चेंज करो धो दो, और कभी उसका मौका आता ही नहीं था. तो नाउ आई हैव पुट प्लांटर्स ऑन दिस, अगर मुझे कभी शूट के लिए चाहिए आई कैन ऑलवेज पुल इट आउट एंड यूज इट. गॉट ऑल माय प्लांट्स ओवर हियर दैट आई ऑलरेडी हैड एंड आई हैव जस्ट डिस्प्लेड इट, एसी का कंप्रेसर एंड जितना भी स्टोरेज क्रिएट कर सकते लाइक लैडर वैडर रख के ना. बालकनी में करंटली बहुत मेस ही क्रिएट हो गया है, जितना भी एक्सेस मेरे घर में था मिरर एंड शेल्व्स एंड व्हाइट बोर्ड एंड पेंट्स एंड पेंट ट्रेज एंड ऑल ऑफ दैट हैज बीन पुट ओवर हियर रैंडमली बिकॉज वी डोंट हैव एनी अदर स्टोरेज एट दिस पॉइंट. पूरे घर का स्टोरेज मैंने भर लिया है लाइक आई सेड बिकॉज टेबल इस कोने में ले लिया है तो बहुत ज्यादा रूम में जगह बन जाती है, मुंबई होम स्टैंडर्ड्स में रूम में जगह बन जाती है, एटलीस्ट मिडिल ऑफ द रूम ब्लॉक नहीं हो रहा है. तो ऑल माय टीम व्हेन दे वांट टू कम टू ब्रेनस्टॉर्म दे कैन ऑल कम, वी ऑल सिट ऑन द फ्लोर एंड चैट ओवर हियर, वी हैड अ लॉट ऑफ ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस ऑन दिस फ्लोर ऑलरेडी एंड दे सिट ऑन द विंडो सिल एंड ऑल एंड वेरी इजिली एक्सेसिबल. पहले के घर में ना इतना ज्यादा पसारा रहता था हर जगह पे कि किसी को बैठने की जगह नहीं मिलती थी, तो ये बार मैंने बहुत स्मार्टली स्टोरेज प्लानिंग किया है एंड स्पेस प्लानिंग किया है एंड टेबल को साइड में कर दिया. तो ऑपोजिट साइड पे आई हैव गॉट माय गेट रेडी विद मी सेक्शन, गॉट माय बिग मिरर जो मैंने लास्ट घर में ही बनाया था, कार्पेंटर मेड मिरर है ये एंड दिस कॉस्टेड मी 7,000 rupees बट इट्स सच अ स्टर्डी मिरर गाइस, दिस इज बेटर देन गेटिंग अ मिरर एट आइकिया बिकॉज आइकिया मिरर्स आर आल्सो एक्सपेंसिव. कोई कोई चीजें आइकिया में सस्ती है, कोई कोई चीजें आपके कार्पेंटर आपको बेटर बना के देंगे उसी प्राइस में, तो वैसा मैंने हमेशा सोच के ही खरीदा है. मेरे आउटफिट ऑफ द डे सारे इधर ही आएंगे, आपको ये बैकड्रॉप में मिलेगा. व्हाट आई एम स्टैंडिंग ऑन इज दिस ब्यूटीफुल रग, लव्ड दिस. ओके, दिस आल्सो चेंजेस द वाइब ऑफ योर हाउस. अभी मैं एज एन अडल्ट अप्रिशिएट कर पा रही हूँ कि इसमें बहुत पैसा लगता है बट ये वर्थ इट है क्योंकि आपका घर जिस तरह दिखता है उसका नक्शा बदल देगा एंड ये कार्पेट बहुत लग्जूरियस लुकिंग कार्पेट. ये रग के लिए मैं बहुत इधर उधर भागी हूँ. सो माय फादर फाउंड दिस ठेले वाला भैया एंड ही टुक मी टू हिज गोडाउन इन दिस वन स्मॉल गली एंड शोड मी द वैरायटी ऑफ रग्स ही हैड एंड आई वाज लाइक दिस इज इट, आई वांट दिस. आई एम गोइंग टू लीव हिज कॉन्टैक्ट नीचे गाइज, अगर आपको रग्स खरीदने यू हैव टू कॉन्टैक्ट हिम, उनके पास बहुत अच्छा कलेक्शन है एंड दिस ब्यूटिफुल ग्रे कूल टोन रग फॉर माई वेरी कूल टोन्ड वेरी जेन स्पेस. रियली होपिंग फज डज नॉट पी ऑन इट एंड स्पॉइल इट बट दैट्स दैट. आई गॉट दिस ब्यूटिफुल प्लांटर फ्रॉम अ लोकल प्लांट शॉप एंड दिस रियल प्लांट मॉन्स्टेरा बिकॉज इतनी अच्छी लाइट आती है घर में तो हमने रियल प्लांट्स बहुत लगाए बिकॉज अच्छा सनलाइट आता है तो ग्रो भी होंगे इंशाल्लाह, बट पानी भी बहुत लगता है झाड़ों को बिकॉज बहुत सूख जाते हैं, इतना भी धूप अच्छा नहीं है एंड मॉन्स्टेरा लाइक्स अ लिटिल बिट ऑफ शेड, इसलिए ये पर्दा मैं हमेशा इधर खींच के रखती हूँ तो मॉन्स्टेरा को शेड मिले. फाइनल थिंग दैट वी हैव दैट आई हैव परचेज्ड इन दिस रूम इज दिस सेट ऑफ 9 Alex ड्रॉर्स फ्रॉम आइकिया. ये इतने ज्यादा फेमस है ना गाइज एंड द टॉल वर्जन आई थिंक फिट्स रियली वेल इन टू दिस वॉल, ऐसा लग रहा है दीवार इसके लिए ही बनाई है. इसका छोटा वर्जन हमेशा आउट ऑफ स्टॉक रहता है आइकिया में एंड इसमें मैंने सब गो टू सामान रखा है. ये एक्चुअली मेरे लिए बहुत फीजिबल हो गया बिकॉज व्हेन आई गेट रेडी ओवर हियर आई हैव एवरीथिंग दैट आई नीड ऑन द गो इन दिस ड्रॉर्स ओनली. आई हैव गॉट माय स्किन केयर लाइक डेली का सनस्क्रीन मॉइस्चराइजर लिप मास्क जो मैं रोज का रोज लगाती हूँ वो सब इधर है. सेकंड ड्रॉर में आई हैव गॉट माय सनग्लासेस सो आई नेवर फॉरगेट, मेरे गेट रेडी विद मी के स्टेप्स में मैंने लगा. देन आई हैव गॉट माय एक्सेसरी ज्वेलरीज इयररिंग्स स्मॉल स्मॉल वंस डेंटी, देन आई हैव गॉट लेंसेज मस्कारा एंड लिपस्टिक गो टू लिपस्टिक्स एंड स्टफ एंड देन आई हैव गॉट एम्प्टी ड्रॉर्स, देन आई थिंक आई हैव गॉट परफ्यूम्स, यस आई हैव अ लॉट ऑफ परफ्यूम्स. तो जिस तरीके से मैं तैयार होती हूँ उस तरीके से मैंने इसको बनाया है और भी भरना बचा हुआ है इसमें. इफ यू वांट लाइक डिटेल्ड वैनिटी टूर्स एंड ऑल लेट मी नो, आई विल डू दैट फॉर यू. देन आई हैव गॉट द ट्रैंक्विल कैंडल फ्रॉम मार्क्स एंड स्पेंसर्स व्हिच बाय द वे सक्स बिकॉज आई लव दिस फ्रेग्रेंस फ्रॉम मार्क्स एंड स्पेंसर्स, यू ऑल नो. देन एक मिस्ट्री बॉक्स में बोला था उसके बाद से वो जब से आउट ऑफ स्टॉक हुई है वो स्प्रे कभी वापस ही नहीं आ रहा है, मुझे खुद को खरीदने नहीं मिल रहा है. बट कैंडल तो बिल्कुल भी फ्रेग्रेंस नहीं देती यार इनकी बिल्कुल कहीं पे भी, जैसे कब से जल रही है देखो लग रहा है अमित की जल रही है नहीं बिल्कुल उसकी स्मेल नहीं आती है तो बकवास मत लेना, बट अच्छी दिख रही है, खरीदा है तो मैं जला रही हूँ. एंड दिस गोल्ड प्लेट फ्रॉम आइकिया विच इज लिटिल ओवर प्राइस्ड बट इसमें ज्वेलरी गो टू जो उतार उतार के मैं डाल देती हूँ उसके लिए मैंने ये रखा है. माय करंट विंटर फ्रेग्रेंस विच इज द ज़ारा वायलेट ब्लॉसम, देन आई हैव गॉट दिस ओवर हियर फ्रॉम क्रॉफर्ड मार्केट से लिया था एंड देन अ फोटो ऑफ इशू सब्बू एंड मी फ्रॉम इशूज फर्स्ट बर्थडे एंड देन दिस लिप पाउच जो मैक ने पीआर में भेजा था, पर इतना क्यूट लगता है हमारे सारे मेकअप
वीडियोस में हम इसको पीछे यूज करते हैं, बड़ा अच्छा लगता है ये। इसके ऊपर भी मैंने मस्त स्पॉटलाइट लगाई है। लाइट्स पे मैंने बहुत ज्यादा खर्चा किया है गाइस, बिकॉज लाइट्स चेंज द मूड। लेट्स टॉक अबाउट घर के साथ हमको क्या मिला था। ओके, दिस बिग मैसिव स्टोरेज जो हमको घर के साथ मिला था, आई एम वेरी ग्रेटफुल फॉर इट गाइस, बिकॉज स्टोरेज इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी एक्सपेंसिव। अच्छा हुआ कि मुझे बनाना नहीं पड़ रहा है। तो ये कबर्ड्स ऑलरेडी आए थे, मैंने सोचा कि इसको मैं व्हाइट पॉलिश करा लेती हूँ तो इट विल लुक इवन मोर प्रीमियम, बट वो प्रीमियम का 20,000 खर्चा कोटेशन मुझे मिला इसको व्हाइट पॉलिश कराने का। तो आई लाइक नको, नहीं कराएचा, आता नहीं कराएचा, आई डोंट हैव द मनी एनी मोर आफ्टर एवरीथिंग एल्स लुकिंग प्रीमियम। एनीवेज व्हेन पीपल एंटर दे सी दिस एंड दिस एंड दिस एंड दे डोंट सी दिस, सो इट्स ओके, बट इट्स ऑल्सो माय पर्पस। ओके, दीज आर बिग कबर्ड्स, मेरा सारा पीआर प्रॉप्स एक्स्ट्रा रग्स जितना भी पीआर आता है सब हम इधर घुसा सकते हैं अभी। सारे प्रॉप्स दिवाली के, क्रिसमस डेकोर, बैग्स एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा, सो मच स्टफ इज नाउ देयर इन दीस कबर्ड्स। एंड दिस आल्सो इन दिस सेक्शन आई हैव माय ड्रेसेस एवरीथिंग। आई एम नॉट शोइंग यू ऑल मच इन डेप्थ बिकॉज बहुत मेसी है करंटली। इसमें मैंने सब मेरा मेकअप रखा है, स्किन केयर रखा है, हेयर केयर रखा है। इसका टूर मैं आपको बाद में दूंगी बिकॉज अभी तक मैंने ये पूरा चीज सॉर्ट आउट नहीं किया है। ऐसी मतलब मेसी कंडीशन में जब शिफ्टिंग हो गया, वी जस्ट केप्ट इट एज इट इज। आई एम ऑल्सो गेटिंग यूज टू एवरीथिंग बींग इन अ न्यू प्लेस नाउ, आई एम नॉट येट यूज टू इट। ये भी हमको घर के साथ ही मिला था, दिस इज लाइक एन ओपन शोकेस थिंग, वो जो हमने व्हाइट आइकिया से लिया है वैसी ये ब्राउन में है, बट ये ऑफकोर्स ज्यादा स्टर्डी है, लकड़े का है, बना हुआ इनबिल्ट है। एंड इसमें मैंने अपनी सारी पुरानी चीजें रखी है, मेरा बाथ एंड बॉडी वर्क्स का एकदम होलसम कलेक्शन, इससे ज्यादा ही कैंडल्स मैंने यूज की, सारी खत्म है। आई एम वेटिंग फॉर द सेल टू कम टू बाय, बिकॉज अभी ऑनेस्टली आई नीड टू लुक आउट फॉर सेल्स टू डू सम शॉपिंग, कांट जस्ट पुट आउट लाइक दैट। दीज बुक्स इफ यू गाइज रिमेंबर, वी आर स्टिल टू बाय दीज ब्रांड्स। माशाल्लाह काफी अपग्रेड हो गया है लास्ट घर से इस घर में, बट स्टिल दीज ब्रांड्स आई हैव नॉट येट purchased anything from, they're like my dream brands, you know, like the expensive, they're not my dream brands I would say, but इनको खरीदना बहुत महंगा होता है। इन केस यू गाइज डोंट नो, दीज आर नॉट रियल लुई विटॉन, टॉम फोर्ड एंड शनेल, दे आर माई रेगुलर बुक्स जिसपे मैंने DIY किया था प्रिंटिंग पेपर के साथ, ये प्रिंट करके, एंड आई थिंक दे लुक रियली कूल, नोबडी कैन से दैट दे आर नॉट रियल, सो इट लुक्स कूल, इंटरेस्टिंग। आई डिडंट स्पेंड अ लॉट ऑफ मनी डूइंग इट। एंड एक और बाथ एंड बॉडी वर्क्स की कैंडल, थोड़े प्लांट्स, वेजेस एंड All of this is IKEA, and ये diffuser जो Amazon से है। ये section mostly मुझे खाली रखना है because जो भी हमको table पे extra सामान clutter होता है वो इधर घुसाना है। And this cupboard holds again documents, paperwork, all of that. Office का सामान ना बहुत जगह लेता है, so I'm very grateful कि इतना storage आया है घर के साथ। Then in this cabinet over here, I have kept all of the storage only, Christmas ka decor vagera, Christmas aayega to nikalenge. Over here we've got the bath rug that I got from IKEA, very sasta sundar tikao. It's also a green shade because green is the color of the season for me clearly. And then I've got a mirror over here jo ghar ke sath aaya tha, ye door pe attached hai. Dual mirror does not matter, to idhar taiyar ho rahi hai idhar. It works. If I am getting ready at this mirror, my friends can get ready over here. So that's why I've kept it. I didn't remove this. Also remove kar di to usko polish karna padta tha, to chhod diya maine. Bathrooms, if you remember, maine empty home tour mein aapko dikhaya nahi tha, but abhi unki condition thodi better kar di hai maine. So I will give you a little bit of sneak ki maine kya kya change kiya hai. Got lights because lights do change up the mood. They change up the aesthetic. And I got this mirror from IKEA for just 2,000 bucks. I was so happy. Amit is like surprised at this point because bahut acha, okay? Even local vendors give you mirrors for 3,500-4,000, that's the mirror का price in Mumbai. और ये perfect size था, कुछ इसके नीचे इतना गंदा mirror था, तो उसको छुपाने के लिए ये लगाना था, and ये एकदम मस्त हो गया। तो इधर मैं तैयार होती हूँ, makeup close up देख लेती हूँ। Basin वेसिन जो आया वही रखा, but मैंने सब nulls change कराया, pot change कराया, ये सारे जो लगाने के जहाँ skin care makeup रखते हो सब change किया है, ये sage green dish soap रखा है। Tiles wise change कराना तो बहुत महंगा है rent के घर में, तो वो तो मैं नहीं कराऊंगी। Bathroom के ऊपर over here we've got my watch, of course important to see time. It's a very nice chic blue watch from IKEA, जो last studio में भी यही थी और बहुत अच्छे से ये room के साथ तो और भी अच्छी दिख रही है, cause color palette एकदम matching हो गया। Think I've done a fairly good job in just 2 weeks. A lot of effort has gone, guys. Like सिर्फ मेरी नहीं, सभी लोगों की, सब मेरे पूरे team, मेरी family, ऐसे on mission make Sara Squad Studios before Sara has to travel was literally the mission, cause I have to travel very soon and then when I'm back, it'll be time for vlogmas. Inshallah hum vlogmas karne wale. There's going to be daily uploads in December, so y'all are going to see me a lot in December. Alright guys, that is it for my studio room. I love how this room turned out. Abhi kitni baar bolu, but bahut bahut acha laga. Ye room mein honestly sabse zyada mehnat jati hai. Hamesha studio room has to be the main, you know. I'm spending my most amount of time over here and I needed this to look the prettiest, the fanciest, the most premium and vibe with how I am now as a person. I think the last room was pink, more girly,
more childish and we've really upgraded and where I am today and what I think. I've tried to make the room like that to vibe with my personality through and through, and I love it. I totally love it. I think that's what matters eventually. But I really hope you guys enjoyed it too, because you're going to see this so much in my videos and I want you all to love what we create. I always take your feedback, so let me know in the comments what did you guys think about my studio room tour, the Sara Squad studio room. And if you like this video, don't forget a big thumbs up. I'm going to give my Sara Squad shout out for this room tour to my team. This time not to my Sara Squad, because I love you guys of course, but my team is the reason why this has come into life in just 2 weeks, guys. I don't think मैंने किसी को भी अपना घर ट्रांसफॉर्म इतना फटाफट करते हुए देखा है जिस तरीके से हम लोग ने पागलों जैसे मेहनत की है कि ये स्पेस ट्रांसफॉर्म हो जाए और सब कुछ टाइम से हो जाए, ताकि हमको बहुत दूसरे काम भी करने हैं, ट्रैवल करना है, प्रोडक्ट लॉन्च करना है, ये करना है, वो करना है. एवरीवन गॉट टू द टास्क, अंडरस्टूड द मिशन एंड वर एट इट, एंड आई कुड नॉट हैव डन इट विदाउट माई टीम सपोर्ट. सो आई एम सो ग्रेटफुल फॉर द पीपल दैट आई गेट टू वर्क विद, बिकॉज दे मेक मी हु आई एम एंड यू गाइज मेक मी हु आई एम. सो आई लव यू ऑल एंड आई विल सी यू वेरी सून and a lot of hustle with Sara from this room. Bye guys, love you all, take care. Mwah.